में ऐसी कभी गलती नहीं करेंगे, ना कभी किसी को ट्रैक्टर पे बिठाएंगे, क्योंकि 2 ट्रैक्टर एक तरफ और जॉन डियर 5210 एक तरफ। इतनी खतरनाक टोचन आज से पहले कभी नहीं देखी होगी आपने भी। अपना न्यू सुल्तान अकेला ही फार्मटेक और सोनालिका दोनों को हरा दिया था, लेकिन अब करना था हमें इन दोनों को एक तरफ और सुल्तान 5210 को एक तरफ। टोचन मुकाबला भी चालू हो ही गया था। सोनालिका और फार्मटेक दोनों ने भी अपनी पूरी जान लगा दी थी और इधर अकेला सुल्तान भी पूरी अपनी जान लगा देता है। दोनों ट्रैक्टरों की सुल्तान अकेला रेल बना देता है। कंटिन्यू 1 घंटे तक ये टोचन चलती है, जिसमें सुल्तान कभी पीछे और कभी आगे हो रहा था, लेकिन अभी तो इससे भारी मुकाबला होने वाला था। फार्मटेक 60-55 और सुल्तान का। इन दोनों ट्रैक्टरों के साथ हमने टोचन खत्म करके फिर से हम घर की ओर चल देते हैं।